हेलो फ्रेंड, वेलकम टू अवर एसी टेक चैनल। आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग कैसे मैक्स वॉल्यूम को ऑन कर सकते हो, इनेबल कर सकते हो अपने आईफोन के अंदर। अगर हम यहां पर आते हैं तो यहां पर आप लोग देख सकते हो वॉल्यूम का हमारे सामने ऑप्शन आ रहा है। इसको हम कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन मैक्स नहीं कर पाते कभी कभार, और आप लोगों को ज़्यादा आवाज़ चाहिए होती है। सिंपल आप लोगों को आ जाना है सेटिंग्स के अंदर, और सेटिंग्स के अंदर आने के बाद आप लोगों को यहाँ पर आकर ऑप्शन मिला होगा साउंड एंड हैप्टिक्स का, इसके अंदर आपको आना है। और यहाँ पर आने के बाद आप लोगों को वाइब्रेट के सारे ऑप्शंस को इनेबल कर देना है। देन हेडफोन सेफ्टी के अंदर आके इसको इनेबल कर देना है, और रिड्यूस लाउड नॉइज़ को आपको सेंटर में करके डन कर देना है। देन आप लोगों को रिंगर एंड अलर्ट्स को फुल कर देना है। चेंज विद डॉक्यूमेंट के ऊपर आप बटन के ऊपर आपको इनेबल कर देना है, और यहाँ पे आके आपको रिंग टोन जो है वो सिलेक्ट कर लेनी है, कोई अच्छी सी ज़्यादा साउंड वाली। ठीक है दोस्तों, देन आप लोगों को यहाँ पर सिस्टम हैप्टिक्स को भी इनेबल कर देना है। और बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा।